एक बार हिचकी आई और भाई ने पूरी जिंदगी हिला के रख दी। चार्ल्स ऑसबॉर्न नाम के भाई साहब को 68 साल तक कंटिन्यूअसली हिकअप्स आए। हान सचमैन 1922 से 1990 तक नॉन स्टॉप। बंदा चिल्लाता नहीं था, बस हिक हिक हिक। हिचकी भी लाइक मैं गया नहीं ही सेटल हो गया हूं। और हम एक हिकअप में पानी, नमक, उल्टा लटकना सब ट्राई कर लेते हैं। आपकी लॉन्गेस्ट हिचकी कितनी देर के लिए थी? 10 सेकंड या 10 दिन? कमेंट करो और बताओ।